Interesting music, right? It is creation of R.K. Narayan's Malgudi Days episode. Today we will discuss a very famous short story, An Astrologer's Day, which is composed by equally famous Indian English writer R.K. Narayan. R.K. Narayan, who made Indian English literature famous all over the world. This section is from Standard 12 English textbook, Pro Section 1.1, An Astrologer's Day by R.K. Narayan. Today we will learn in detail title of the story, about writer, characters in the story, characteristics of An Astrologer's Day, narration style, difficult words and story in detail. So watch the video till the end, like, share, comment, subscribe our English HSC World channel for new video and information. एक ज्योतिष की है जो सड़क के किनारे बैठकर लोगों का भविष्य बताकर अपना और अपने परिवार का पेट पालता। In the beginning of the story, एक एस्ट्रोलॉजर अपना as usual डे स्टार्ट करता है, जो एक बाजार में बैठता है और लोगों को उनके भविष्य के बारे में बताता है, ताकि उसको खुद अपने भविष्य के बारे में पता नहीं होता। This is what the Indian people are very superstitious. And they generally believe in the palm trees and myth and all. All right, as we know, in the beginning and this story goes on. In between, there is description about where does he sit, how was the climate, how people attract towards him. और उसके बाद में वन पर्सन एंटर इन दिस स्टोरी, दैट इज गुरु नायक। एंड व्हाट हैपेंड इन द नेक्स्ट, द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ दिस स्टोरी, द एस्ट्रोलॉजर, द मेजर कैरेक्टर ऑफ दिस स्टोरी इज नॉट बाय प्रोफेशन एस्ट्रोलॉजर, बाय चांस ही इज बिकम एस्ट्रोलॉजर, एंड व्हाई ही बिकम एस्ट्रोलॉजर, व्हाट वाज द रीजन एंड हाउ ही यूज्ड टू टेल अदर पीपल्स अबाउट their history, about the palm history. We will learn in detail in the story. Let's astrologers. What is meant by astrologers? Astrologer is Indian traditional fortune teller, right? Who is telling us about the palm history and astrologer's day. Day here depicts a one particular day in the life of astrologer. Writer, yes, writer is R.K. Narayan. Rasipuram Krishna Swami Iyer Narayan Swami was one of the best known famous among Indian English literature. He is creator of imaginary town Malgudi Days and written 14 novels of his credit and 5 volumes of short stories. Right? Narayan was introduced to the American reader in 1952 by Michigan State University Press. His novel The Guide won him the Sahitya Academy Award in 1961, and this novel is also picturized in English and Hindi movie. Just go through YouTube, you will find the movie. The hero of this movie was Devanand. Right? There are many honors he got. Padma Bhushan Award in 1964, A.C. Benson Medal by British Royal Society of Literature, Filmfare Award for the Best Story, The Guide, nominated multiple times for Nobel Prize for Literature, and Padma Vibhushan in 2000. And 2001, he died. An Astrologer's Day and Other Stories, which is published in 1947, which shows it is styling grateful, marked by genuine humor, elegant and simplicity. Characters. There are 4 characters in this story. Major character is astrologer, the other man, third one Guru Nayak, and the last one
एस्ट्रोलॉजर्स वाइफ। कैरेक्टरिस्टिक्स, सी एस्ट्रोलॉजर्स डे, दिस स्टोरी इज थर्ड पर्सन नरेशन। दिस स्टोरी हैज बिगिनिंग, मिडल एंड एंड ऑल्सो। नरेशन, द आरके नारायण एस्ट्रोलॉजर्स डे स्टोरी शोज अ सिंप्लिसिटी एंड यूनिक इंडियननेस, आयरनी एंड ह्यूमर ऑफ इंडियन पीपल। सर्टन डिफिकल्ट वर्ड वी विल लर्न एंड स्टोरी इन सर्टन डिफिकल्ट वर्ड्स एंड मीनिंग इज गिवन। जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट वेन एवर यू गो थ्रू द स्टोरी, यू फाइंड यू स्टक समवेयर फॉर द न्यू वर्ड्स, जस्ट कम बैक टू योर टेक स्क्रीनशॉट फॉर योर डिटेल रेफरेंस एंड मीनिंग ऑफ द वर्ड। लेट्स बिगिन द स्टोरी। इट इज स्टोरी अबाउट वन डे ऑफ एस्ट्रोलॉजर्स लाइफ। पंक्चुअली एट midday, he opened his bag and spread out his professional equipment, which consisted of the dozen cowrie shells, a square piece of cloth with obscure mystic charts on it, a notebook and a bundle of Palmyra writing. See, as usual, astrologers start his day with his equipment. What are the equipment of astrologers? It's cowrie shell, sea shells, square piece of cloth, alright, obscure, which is difficult to understand, mystic, which is supernatural, charts on it, notebook and bundle of Palmyra writing. This is what astrologer started his the day, and we know wherever we visit any astrologer, you generally observe these things, they people. His forehead was resplendent, impressive, with sacred ash and vermilion. जो उसका फोरहेड है उसको देख के ही लोग उसको इम्प्रेस होते हैं, क्योंकि उसने वो रेड कलर का टिक्का लगाया है एंड उसके जो आईज में एबनॉर्मल ग्लीम है, जो देखने का वो एक डिफरेंट टाइप है उसका, उसको देख के लगता है कि ही विल टेल समथिंग अबाउट प्रोफेटिक, समथिंग अबाउट आवर फ्यूचर। सो हिज आईज वेर कंसिडरेबली इनहांस इफेक्टेड by their position placed as they were between the painted of his forehead and humko to pata hai ki generally Indian people attract towards such a peoples and this is those who are the wear the saffron, those are the sadhus and all, and this color scheme never fail as writer used to tell. वो ऐसे लोगों को देख के इंडियन पीपल दैट टाइम, एटलीस्ट नॉट नाउ, द पीपल आर नाउ वेरी साइंटिफिक अप्रोच, बट दैट टाइम पीपल जनरली यूज टू अट्रैक्ट टू सच अ काइंड्स ऑफ पीपल बाय लुकिंग हिज अटायर। पीपल वर अट्रैक्टेड टू हिम एज दीज अट्रैक्टेड टू कॉस्मोस डेलिया स्टार्क। ही सैट अंडर द बॉक्स ऑफ स्प्रेडिंग टर्मर ट्री विच फ्लैंक्ड अ पाथ रनिंग थ्रू द टाउन हॉल पार्क। लोग उसको देख के इस तरह से अट्रैक्ट होते थे जिस तरह से बीज नेक्टर के लिए अट्रैक्ट होती है, ऑलराइट। एंड जो वहाँ पे जो बैठता था वहाँ पे डायरेक्टली टाउन हॉल पार्क, वेरी रिमार्केबल प्लेस, तो जाने के लिए डायरेक्टली रोड था, तो डेफिनेटली ही वॉज सिटिंग वेरी मेजर प्लेस इन दैट बाजार। अ सर्जिंग क्राउड वॉज ऑलवेज मूविंग अप एंड डाउन दिस नैरो रोड फ्रॉम मॉर्निंग टिल नाइट। अ वराइटी ऑफ ट्रेड्स एंड ऑक्यूपेशंस वेर रिप्रेजेंट ऑल अलोंग इट्स वे। और जो क्राउड था रोज का आने वाला, सुबह से शाम तक वहाँ पे आते जाते रहता था फॉर द ट्रेड्स एंड ट्रांसपोर्ट। These are medicine sellers, sellers of stolen hardware, junk, जो रद्दी वाला जो होते हैं, medicine sellers, above all an acquisitioners of cheap clothes, who created enough din all day to attract the whole town. जिस तरह से एक जूना दो नया लो सेल जो चिल्ला चिल्ला के रोज लोग बताते हैं, उस तरह से वो जो प्लेस रहता था हर टाइम क्राउडेड रहता था जहाँ पे astrologers used to sit. वेसीफरसनेस, जो जहाँ पे आवाज़ वगैरह आता था वहाँ पे उसके बाजू में एक ग्राउंडनट सेलर बैठता था, वो नया नया नाम देख के अपना ग्राउंडनट सेल करता था, तो पीपल कम टुगेदर टू टेकिंग हिज ग्राउंडनट एंड डेफिनेटली एस्ट्रोलॉजर इज सिटिंग नियर बाय द ग्राउंडनट सेलर टू पीपल ऑल्सो अट्रैक्ट towards him also. The astrologer transacted his business by the light of flare which cracked and smoked off the above groundnut heap nearby. And uske side mein hi wo
एस्ट्रोलॉजिस्ट बैठता था. हाफ ऑफ एंचेंटमेंट ऑफ द प्लेस वॉज ड्यू टू द फैक्ट दैट इट डिड नॉट हैव द बेनिफिट ऑफ म्युनिसिपल लाइटनिंग. इंटरेस्टिंग क्या था इसमें से, उसको कोई म्युनिसिपलिटी का जो लाइट था वहां पे कुछ उसका बेनिफिट नहीं था, वो जहां पे बैठता था. द प्लेस वॉज लिट अप बाय शॉप लाइट, वन और टू हैड हिज सिंगल्स लाइट, सम हैड नेक्स्ट फ्लेयर्स स्टक ऑन पोल्स समवेयर. Later, by old cycle lamps and one or two like the astrologer manage without light of their own. और इसी में ही जो भी शॉप के लाइट थे, जो भी लोगों के लाइट, लोग अपने शॉप में जो छोटे छोटे लाइट लगाए थे उसी में से एस्ट्रोलॉजर्स मैनेज करता था, उसके लिए खुद का लाइट नहीं बनाता लगाया था. तो इसके लिए वो एक प्लेस जहाँ पे बैठता था तो थोड़ा पूरा एकदम थोड़ा सा अंधेरा टाइप का प्लेस था, तो डेफिनेटली पीपल यूज टू कम एंड आस्क देयर अबाउट देयर फार्म हिस्ट्री. इट वाज एबल बिल्डरिंग क्रिसक्रॉस ऑफ लाइट रेस एंड मूविंग शेडोज. दिस सूटेड द एस्ट्रोलॉजर्स वेरी वेल फॉर द सिंपल रीजन दैट ही हैड नॉट एटलीस्ट इंटेंडेड टू बी एस्ट्रोलॉजर व्हेन ही बिगेन लाइफ. और जो वहाँ पे बैठा था, क्रिसक्रॉस लाइट है जो जो उसके आजू बाजू में वेंडर रहते थे वहाँ से उसको मिलता था, तो इसके उसको वो अपना खुद लोगों को बताने के लिए वो इजी होता था. एंड बाय द चांस हियर यू विल सी द टर्निंग पॉइंट व्हाई एस्ट्रोलॉजर्स इज बिकम बाय चांस एज एस्ट्रोलॉजर. ऑल राइट, For the simple reason he intended to be astrologer when he began the life. He has not intended, he is not intention like हमारा अभी कोई intention रहता है कि मुझे ये बनना है वो बनना है. जब भी उसने ये start किया था तभी उसका कोई intention नहीं था कि उसको astrologer बनना है. He knew no more of what is going or to happen to others than he knew what was going to happen to himself in the next minute. This is what tragedy of astrologer, right? उनको ही खुद के बारे में पता नहीं रहता और दूसरों को बताते हैं कि आपका आगे क्या होगा, आपका भविष्य क्या होगा, आपका पास्ट क्या था. लेकिन द फैक्ट इज दैट द एस्ट्रोलॉजर ओनली डोंट नो अबाउट हिज फ्यूचर. ऑल राइट, ही वॉज एज मच एज स्ट्रेंजर एज स्टार्स एज वेयर हिज इनोसेंट कस्टमर्स. जिस तरह से वो स्ट्रेंजर रहता था इनोसेंट कस्टमर्स के लिए, वो खुद के लिए ही वो अपने लाइफ के लिए बारे में ही उतना ही स्ट्रेंजर रहता था. एंड ही सेड थिंग्स विच प्लीज एंड एस्टोनिश एवरीवन दैट वाज मोर मैटर ऑफ स्टडी प्रैक्टिस एंड शुड गेस वर्क. ऑल द सेम इट वाज एज मच एज ऑनेस्ट मैंस लेबर एज एनी अदर. ही डिजर्व द वेजेस He carried home at the end of the day. और जो भी उसको वो एस्ट्रोलॉजर्स जो भी लोगों को बताता था उनके पाम हिस्से के बारे में, भविष्य के बारे में, और वो लोग सेटिस्फाइड भी होते थे. उसने वो सब ऑब्जर्व करके सीखा था लोगों को किस तरह से बताना है उनके भविष्य के बारे में, और जो भी उसको एट द एंड ऑफ द डे मिलता था वो डिजर्व करता था ताकि वो लोगों के समस्या का समाधान. ही हैज लेफ्ट हिज विलेज विदाउट एनी प्रीवियस थॉट और प्लान. If he had continued there, he would have carried on the work of his forefather, namely tilling the land, living, marrying, and reaping of his cornfield and ancestral home. See, he had village. Astrologer को उसका गांव था, उसको previous कुछ भी plan नहीं था कि मुझे astrologer बनना है. He can continue with his ancestors. जो उसको पापा से वगैरह लैंड मिला था उसके उसमें कंटिन्यू कर सकता था, उसमें अच्छी तरह से कॉर्न के फील्ड उगा सकता था. एंड बट ही वॉज नॉट टू बी, ही हैड टू लीव होम विदाउट टेलिंग टू एनीवन. लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं किया, उसको सडनली उसका गांव छोड़ना पड़ा. एंड ही कुड नॉट रेस्ट टिल ही लेफ्ट हिज बिहाइंड द कपल ऑफ 100 miles. एंड वो किसको ही ना छोड़ के बहुत दूर अपने गांव से चला गया. टू विलेजर इट इज अ ग्रेट डील एज इफ एन ओशन फ्लोड बिटवीन. ही हैड वर्किंग एनालिस्ट ऑफ मैनकाइंड ट्रबल्स मैरिज मनी एंड द टैंगल्स ऑफ ह्यूमन टाइज. इवन अभी वो लोगों के प्रॉब्लम्स के बारे में, मैरिज के बारे में, डील्स के बारे में अभी वर्क कर रहे हैं, लेकिन वो बहुत बड़ा डील था कि वो कहाँ गया है वो किसी को भी पता नहीं था. लॉन्ग प्रैक्टिस हैड शार्पन हिज परसेप्शन विद इन फ्यू मिनट्स आई अंडरस्टूड वॉट वॉज रॉन्ग. और उसको उसने बहुत दिनों से प्रैक्टिस कर रहा था ताकि वो थोड़े ही टाइम में लोगों को देख के, उनका चेहरा देख के उसको पता चलता था कि वो जो उसके पास जो आया हुआ आदमी है उसका क्या प्रॉब्लम है. Astrologers telling about people's future, about farm history, even he is not by profession astrologer,
लेट्स लर्न ही चार्ज थ्री पीस पीस पैसे इन मराठी मनी पर क्वेश्चन नेवर ओपन हिज माउथ टिल द अदर हैड स्पोकन फॉर एट लीस्ट 10 मिनट्स व्हिच प्रोवाइडेड हिम इनफ स्टफ फॉर डजन आंसर एंड एडवाइसेस व्हेन ही टोल्ड द पर्सन बिफोर हिम गेजिंग एट हिज फॉर्म. नाउ सी वो क्या करता था, जो उसके सामने जो क्लाइंट आता था, कस्टमर आता था, उसको कस्टमर खुद के बारे में 10 मिनट बोलता था. तो उसी 10 मिनट में से वो बहुत सारा स्टफ उसके लिए इंफॉर्मेशन जमा होती थी ताकि वो लोगों को एडवाइस दे सके और डजन ऑफ क्वेश्चन के आंसर दे सके. इस तरह से उनका हाथ देख के उनका भविष्य बताता था. इन मेनी वेज यू आर नॉट गेटिंग अ फुलेस्ट रिजल्ट ऑफ योर एफर्ट्स एंड जनरली दीज आर द लाइन्स यू हर्ट. यू कैन जस्ट आस योर पेरेंट्स रिलेटिव्स दिस इज वॉट द फैक्ट. वो कभी भी आप एस्ट्रोलॉजिस्ट के पास जाओगे वो ऐसे ही स्टार्ट करेंगे कि आप जो कर रहे हो उसमें से आप समाधानी नहीं हो, क्योंकि उनको पता होता है ऐसा ही आदमी उनके पास आता है जिनका खुद के ऊपर भरोसा नहीं रहता. 9 out of 10 ऑफन वेयर डिस्पोज टू एग्री विथ हिम. उसमें से 10 में से 9 लोग तो उसके लिए एग्री होते थे. और ये क्वेश्चन इज देयर एनी वुमेन इन योर फैमिली मे बी इवन अ डिस्टेंट रिलेटिव्स हु इज नॉट वेल डिस्पोज टुवर्ड्स यू. ही गिव एन एनालिसिस ऑफ कैरेक्टर. वो इस तरह से पूछता है कि कोई औरत है क्या आपके लाइफ में, आपके रिलेटिव्स में, जिसका जो आपका अच्छा हो रहा है वो अच्छा नहीं लगता. एंड समटाइम्स ही इज टेलिंग अबाउट द कस्टमर्स ओन कैरेक्टर एनालिसिस. मोस्ट ऑफ योर ट्रबल्स आर ड्यू टू योर ओन नेचर. आपका जो प्रॉब्लम है वो आपके खुद के नेचर्स का ही है. हाउ यू कैन बी अदरवाइज विद सैटर्न वेयर ही इज. नहीं तो शनि कैसे आ जाता. एंड यू हैव एन इम्पेटस नेचर एंड अ रफ एक्सटेरियर. यू हैव इम्पल्सिव नेचर. आप जल्दी से गुस्सा हो जाते हो, रफ एक्सटेरियर, रफ हो लोगों के बारे में. दिस इंड्योर हिम टू देयर हर्ट्स इमिडिएटली एंड इवन माइल्डेस्ट ऑफ अस लव्स टू थिंक दैट ही इज फॉरबिडिंग एक्सटेरियर. और ये जो कुछ थोड़ी सी बातें थी वो सुन के लोगों का उसके ऊपर भरोसा हो जाता था. उनको लगता था कि येस ही इज टेलिंग राइट अबाउट देयर नेचर. एंड वाइल ही इज यूजिंग दीज ऑल दिस थिंग्स वाइल टॉकिंग विद द पीपल सो पीपल जनरली बिलीव दैट येस ही इज लुकिंग फॉर अवर पास्ट विद अवर बर्थ डेट अवर बर्थ प्लेस एंड डेफिनेटली ही इज टॉकिंग राइट अबाउट माई फ्यूचर. अपना पेट पालता था, परिवार का पेट पालता था, लोगों को पाम हिस्ट्री बताकर, उनके भविष्य के बारे में बताकर. ये जो इक्विपमेंट है एस्ट्रोलॉजर्स के वो यूज़ करके जनरली पीपल बिलीव हुएवर कम टू हिम एंड दिस इज व्हाट यूजुअल डेली रूटीन ऑफ हिज लाइफ. एंड नाउ देर इज टर्निंग पॉइंट इन दिस स्टोरी. द नट वेंडर ब्लू आउट हिज फ्लेयर एंड रोज टू गो होम. अभी नट वेंडर है, अभी बहुत टाइम हो चुका है, तो अभी उसने क्या किया, उसका जो शुरू था फ्लेयर वो उसने बंद कर दिया है. दिस वॉज अ सिग्नल फॉर द एस्ट्रोलॉजर टू बंडल अप टू एंड सिंस इट लेफ्ट हिम डार्कनेस एक्सेप्ट द लिटिल सैफ्ट ऑफ ग्रीन लाइट विच स्ट्रेट फ्रॉम समवेयर एंड टच द ग्राउंड बिफोर हिम. जो एक ये उसको साइन होता था कि अभी वो बंद कर रहा है तो आपको भी बंद करना चाहिए, नहीं तो उसको थोड़ा सा एक लाइट का रेज आता था, वही ग्रीन लाइट का, उसमें से उसको बैठना पड़ता था. तो डेफिनेटली दिस इज अ टाइम ही हैज़ टू बंडल अप वाइंड अप हिज वट एवर थिंग्स ही हैज़ ओपन इक्विपमेंट ही हैज़ ओपन. ही पिक्ड अप हिज काउरी शेल्स एंड पैराफेरनिया and was putting them back to his bag when the green shaft of life was blotted out. He looked up and saw the man standing before him. He sensed a possible client and said, "You look so careworn. It will do you good to sit down for a while and chat with me." The other grumbled some reply vaguely. नाउ सी ऐसे ही टाइम था. वो जो ग्राउंडनट सेलर था वो अभी बंद कर रहा है, वो जा रहा है, तो इसी टाइम में एस्ट्रोलॉजर को भी लगा कि अभी दिस इज द टाइम आई हैव टू पैक माई बैग्स. सो वो स्टार्ट करते समय सडनली उसको एक ग्रीन लाइट चमका, तो उसको लगा कि कोई ना कोई कस्टमर है उसके सामने आया है. उसने उसको देखा एंड तो उसने स्टार्ट किया कि तुम बहुत चिंतित लग रहे हो, तो जस्ट सिट विथ मी, चैट विथ मी, आई
will give solution to your problem. And he started the other person here enter of other person grumble, some replied vaguely, and वो भी उस तरह से उसे बात करने में अभी लग जाता. Passed his invitation, whereupon the other thrust his palm under his nose, saying, "You call yourself an astrologer?" The astrologer felt challenged and said, tilting the other palm towards the green shaft of life, "You see, nature. Oh, stop that!" The other said, "Tell me something worthwhile." Our friend felt piqued. "I charge only 3 rupees per question, and what you get ought to be good enough for your money." At this, the other withdrew his arm and took out an anna and flung it out to him, saying, "I have some question to ask. If you prove your bluffing, you must return that anna to me with interest. If you find my answer satisfactory, will you give me 5 rupees? No, or will you give me 8 annas? Now see, there is a bargaining between the astrologers and the client who just came to the astrologers. He asked, "You call yourself astrologer?" तो वो बताता है कि yes, वो अपने अंदाज से उसको बताना start कर दिया देता है, लेकिन वो बोलता है कि तुम खुद को astrologer समझते हो, तो अपने जेब से आना निकलता है, ये ले लो और मुझे मेरे question के answer दे दो. If you find my satisfactory answer, तो मुझे तुम मेरे question के answer सही दोगे तो मैं तुम्हें और पैसे दे दूंगा. इस तरह से दोनों में वो अपना डीलिंग शुरू हो जाती है, एस्ट्रोलॉजर्स और उसमें. ऑल राइट, प्रोवाइडेड यू गिव मी ट्वाइस एज मच एज इफ यू आर रॉन्ग. और जब तुम रॉन्ग हो जाते हो, जो क्लाइंट है उसको बताता है, जब भी तुम्हारा आंसर रॉन्ग है, जो मेरा सेटिस्फेक्शन नहीं है, तो तुम्हें मुझे दुगना पैसा, ज्यादा पैसा देना होगा, सेड द स्ट्रेंजर. This fact was accepted by after little further argument. और ये deal दोनों में हो जाता है. The astrologer sent up some prayer to heaven as the other lit cheered, and the astrologer caught a glimpse of his face by the match light. There was a pause as cars hooted on the semi darkness of the park. The other sat down, sucking his cheered, puffing out, sat there ruthlessly. The astrologer felt very uncomfortable. Now, इस तरह से दोनों में डील होने के बाद एस्ट्रोलॉजर अपना डेली का जो भी वो बताता है, हेवन को प्रेयर करते समय वो ऊपर देखता है, तभी सडनली एक हॉर्स ड्राइवर का कार आके रुकता है. उसी लाइट में से वो जो क्लाइंट है उसके फेस को देखता है. जब भी वो फेस को देखता है, तभी ही गॉट shock, he got very uncomfortable. Yes, he reminds something about his past, about how he has become the astrologer instead of good farmer and all. Here the turning point of the story. Here, take your Anna back. I'm not used to such a challenges. It is late for me today. He made preparation to bundle up. उसने क्या किया, उसका जो आना उसने दिया था वो बोल रहा है कि रिटर्न ले लो, अभी मैं ऐसे challenges accept नहीं करता और मुझे आज late भी हो चुका है. The other held his wrist and said, "You can't get here. Go out of it now. You dragged me in a while I was passing." तो बोले, तूने ही मुझे खींच के लिया, मैं यहाँ से जा रहा था, अभी तू यहाँ से छोड़ के नहीं जा सकते. The astrologer shivered in his grip and his voice shook and became faint. "Leave me today, I will speak to you tomorrow." The other thrust his palm in his face and said, challenge, go on." The astrologer proceed with his throat drying up. There is a woman. वो बोल रहा है कि उस तरह उसको जबरदस्ती एस्ट्रोलॉजर्स को बिठाता है, बोलता है कि चैलेंज अभी तूने स्टार्ट किया है तो तुम्हें बताना ही पड़ेगा. इवन द एस्ट्रोलॉजर प्लीडिंग टू द हिज क्लाइंट, जस्ट लीव मी टुडे, आई कैन स्पीक विथ यू टुमारो, टुडे इज वेरी लेट, बट ही इज रेडी टू लिसन अबाउट हिज past. And astrologer as usual started, "There is women in your life as usual, generally I told you stuff," said the other. "I don't want all that. Shall I succeed in my present search or not? Answer this and go. Otherwise, I will not let you go till you disgorge all your coins." The astrologer muttered a few incantations and replied. उस तरह से वो जब भी बताना स्टार्ट कर देता है, तभी वो जो आदमी क्लाइंट जो बताता है कि स्टॉप, आई डोंट वांट सच आंसर, आई एम सर्च ऑफ समथिंग, इफ यू आर टेलिंग मी माय आंसर अदरवाइज, जब तक तुम्हारे पास के सब कॉइन खत्म नहीं हो जाते, तब तक मैं यहाँ से तुम्हें जाने नहीं दूंगा. ऑल राइट, आई विल स्पीक, बट
Will you give me a rupee if what I say is convincing? Otherwise, I will not open my mouth and you may do what you like. After a good deal of haggling, the other agreed the astrologer said. Now, उसने बता दिया कि जो आना का जो डिसाइड हुआ था दोनों में, अभी तुम्हें क्या देना पड़ेगा, मुझे रुपीस देना पड़ेगा इंस्टेड ऑफ आना, जब भी तुम्हारे जो भी क्वेश्चन है उसके आंसर मैं दे दूंगा, तो नहीं तो मैं तुम्हारे क्वेश्चन के आंसर नहीं दूंगा. फाइनली वो जो क्लाइंट होता है वो भी रेडी होता है एस्ट्रोलॉजर्स के डील के लिए. देन एस्ट्रोलॉजर सेड, यू वेर लेफ्ट फॉर डेड, एम आई राइट? Oh, tell me more. A knife has passed through you once, said the astrologer. Good fellow. He bared his chest to show the scars. What else? And then you were pushed into well nearby in the field and you were left for dead. I should have been dead if someone passed by had not chance peep into the well, exclaimed the other, overwhelmed by enthusiasm. Now, usne batana start kar diya ki you were left for dead. तुम्हें किसने मारने की कोशिश की थी नाइप से, और तुम्हें एक बेल था नियर बाय उसमें ढकेल दिया था. तो क्लाइंट इज रियली रेडी टू एक्सेप्ट एंड ही इज टेलिंग वेरी गुड एंड ही इज शोइंग टू द स्कार्स व्हाट एवर द नाइफ हैज इन हिज बॉडी एंड ही स्टार्टेड. इफ किसी ने नहीं देखा होता उस वेल में, नहीं तो आज तब तक मैं तो मर गया होता. इस तरह से उसको भी एस्ट्रोलॉजर को सुनने का एक इंथुजियाज्म, उसमें भी क्यूरियोसिटी अभी क्रिएट हो गई है. When shall I get at him? He asked. Clench his fist. अभी उसको बहुत गुस्सा आया कि ऐसे ऐसे किया था एस्ट्रोलॉजर बता रहा है. वो बोला कि मैं उसी आदमी के सर्च में हूँ जिसने मुझे मारा था, मारने की कोशिश की थी, वो मुझे कभी मिलेगा. इन द नेक्स्ट वर्ल्ड, वो बोल रहे कि एस्ट्रोलॉजर रिप्लाइड दैट तुम्हें नेक्स्ट वर्ल्ड, नेक्स्ट जन्म में वो तुम्हें मिलेगा. आंसर द एस्ट्रोलॉजर, ही डाइड 4 months ago इन अ फार ऑफ टाउन, यू विल नेवर सी एनी मोर टू हिम. वो अभी रिसेंटली 4 months पहले एक नियर बाय टाउन में मर गया है वो आदमी जिसने तुम्हें मारा था. द अदर ग्रोन्ड एंड हियरिंग इट, उसको अच्छा लगा एटलीस्ट वो जिसने मुझे मारा था वो मर गया. द एस्ट्रोलॉजर प्रोसीड, गुरु नायक, यू नो माय नेम, उसने पूछा. उसने ऐसे बोला कि गुरु नायक नाम से उसको पुकारा. तो अगेन द क्लाइंट सरप्राइज कि तुम्हें मेरा नाम भी पता है. द अदर सेड, टेकन बैक, आई नो ऑल अदर थिंग्स. गुरु नायक, लिसन केयरफुली टू व्हाट आई हैव टू से. योर विलेजर्स इज 2 days जर्नी ड्यू नॉर्थ ऑफ दिस टाउन. वो बोल रहा है कि अभी मैं क्या बता रहा हूँ उसको तुम सुनो. तुम्हारा जो विलेज है यहाँ से 2 दिन की जर्नी है. टेक द नेक्स्ट ट्रेन एंड बी गॉन, तुम यहाँ से नेक्स्ट ट्रेन ले लो और तुम यहाँ से निकल जाओ. आई सी वंस अगेन ग्रेट डेंजर टू योर लाइफ इफ यू गो फ्रॉम होम. अभी मुझे लग रहा है कि तुम्हारे लाइफ में बहुत और डेंजर एक सिनारियो आने वाला है, तो इसलिए तुम अभी घर पे चले जाओ. He took out the pinch of sacred ash and held it on him. उसने क्या किया, जो sacred ash था उसके पास, उसके हाथ में दे दिया. Rub it on your forehead and go home. Never travel south and again and you will live to be hundreds. Why should I leave home again? वो बोल रहा है कि इस तरह से तुम ये अपने पाम को लगाओ और अपने घर पे चले जाओ, तुम 100 साल जियोगे. लेकिन ये यहाँ पे क्या बोल रहा है, वो जो क्लाइंट है पूछ रहा है, why should I leave home again? The other said reflectively. वो बोले कि मैं अभी घर में क्यों जाऊँ. I was only going shook his head. I was only going away now and then to look him for him to choke out his life. If I met him, वो बोले मैं क्यों घर में जाऊंगा, मैं इसलिए घर से निकला था कि मैंने जिसने मुझे मारा था उसको मुझे कैसे भी करके पकड़ना है या मारना है, उसको सबक सिखाना है. He shook his head regretfully and he had escaped my hands. I hope at least he died as he deserved. Yes, said the astrologer. वो बोल रहा है कि मुझे बहुत regret हो रहा है कि एटलीस्ट अच्छा लग रहा है कि एटलीस्ट वो मर गया, वो deserve था उसने, वो जैसे भी मर गया. He was crushed under lorry. The other looked gratified to hear it. और वो astrologer ने बता दिया वो कैसे मर गया. जो दूसरा आदमी था वो लॉरी जो ट्रक होता है उसके अंदर क्रश होके मर गया है. जो क्लाइंट को और अच्छा लगा कि जिसने मुझे मारा था उसकी डेथ भी इस बुरी हालत में हो गई. The place was deserted by the time astrologer picked up his article, put them into his bag. इस तरह से वो गुरु नायक है, वो चला जाता है.
और अभी वहाँ उस जगह पे जहाँ पे एस्ट्रोलॉजर बैठा था पूरा अंधेरा होता है, तो उसने फटाफट से अपना सारा सामान बैग में रखना शुरू कर दिया। द ग्रीन शेफ्ट वॉज ऑल्सो गॉन, जो लाइट आ रहा था वो भी अभी चला गया है। द लिविंग द प्लेस इन द डार्कनेस एंड साइलेंस, द स्ट्रेंजर हैड गॉन ऑफ इन टू द नाइट एंड आफ्टर गिविंग द एस्ट्रोलॉजर अ हैंडफुल ऑफ कॉइन्स, वो स्ट्रेंजर था, गुरु नानक था, उसने भी कॉइन दे दिया एस्ट्रोलॉजर को, वो भी चला गया। इट वॉज नियरली मिड नाइट वेन द एस्ट्रोलॉजर रीच्ड होम, अभी वो घर में आया है, उसमें बहुत सारा अंधेरा हो चुका है, मिडनाइट हो चुकी है। हिज वाइफ वॉज वेटिंग फॉर हिम एट द डोर एंड डिमांडेड एन एक्सप्लेनेशन, डेफिनेटली वाइफ इज वेटिंग फॉर द एस्ट्रोलॉजर एंड आस्किंग व्हाई आर यू लेट, इट्स काइंड ऑफ एक्सप्लेनेशन। ही फ्लंग द कॉइन्स एट हर एंड सेड काउंट देम वन मैन गिव मी ऑल दैट, और वो जो भी कॉइन दिया था गुरु नानक ने वो भी वो अपने वाइफ के हाथ में रखता है और बोल रहा है कि काउंट, मुझे एक आदमी ने दिया था 12.5 अनाज, शी सेड, अब वो काउंट करती है 12.5 अनाज एक ही आदमी ने दिया। शी वॉज ओवरजॉयड, आई कैन बाय सम जैगरी एंड कोकोनट टुमारो, इससे मैं कल स्वीट बनाऊंगी। द चाइल्ड हैज बीन आस्किंग फॉर स्वीट फॉर सो मेनी डेज नाउ, आई विल प्रिपेयर सम नाइस स्टफ फॉर हर, वो चाइल्ड पूछ रहा है बहुत दिनों से स्वीट खाने के लिए, अभी मैं कल जरूर बनाऊंगी। द स्ट्रिंग हैज चीटेड मी, ही प्रॉमिस्ड मी अ रुपी, सेड एस्ट्रोलॉजर। शी लुक अप एट हिम, यू लुक वरीड, व्हाट इज रॉन्ग नाउ, सो इस तरह से वो हाथ में देता है, वो वाइफ उससे बात करती मैं स्वीट वगैरह बनाऊंगी, लेकिन वो एस्ट्रोलॉजर बोलता है कि वो जो आदमी था उसने मुझे फंसाया, उसने बोला था कि मैं तुम्हें रुपी दे दूंगा, लेकिन वो तभी वो एस्ट्रोलॉजर की वाइफ थोड़ा स्टक हो जाती है और देखती है कि व्हाट इज रॉन्ग, व्हाई आर यू लुकिंग सो वरीड, नथिंग, आफ्टर डिनर सिटिंग ऑन द पियॉन, वो जो स्टिंग का कॉट है वहाँ पे बैठ के वो लाइक नथिंग, और वो डिनर करके वो बैठता है। ही टोल्ड हर, डू यू नो ग्रेट लॉर्ड इज गॉन फ्रॉम मी टूडे, वो बताता है कि वो जो ग्रेट लॉर्ड था, जो मेरे बर्डन था, वो आज मुझे लग रहा है वो निकल गया मेरे दिमाग से, मेरे ऊपर से। आई थॉट आई हैड ब्लड ऑफ मैन ऑन माई हैंड ऑल दिस डे Yours. मैं सोचता था कि मेरे हाथ से किसी का खून हो चुका है, ये मेरे माथे पे बहुत बड़ा बोझ था। That was the reason why I ran away from my home, settled here and married you. वो बता रहे कि this was the reason I just run from my town and settle here only, started astrology and married with you. He is alive, she gasped. वो पूछती है कि वो अलाइव है जिसने तुम्हें मारा था। You tried to kill him? Yes, in a village when I was silly youngster. वो बताया कि तुमने किसी को मारने की कोशिश की थी। Wife has got surprised because she also don't know about the past of astrologer. So बता दे कि yes, when मैं silly youngster था तभी ऐसे मैंने एक आदमी को मारने की कोशिश की थी। We drank gambled and quarreled badly one day. इस तरह से हम लोगों ने ड्रिंक किया, बहुत झगड़ा किया और बाद में मैंने इसको मारने की कोशिश की, ऐसा एक दिन था। Why think of it now? लेकिन अभी मैं उसके बारे में क्यों सोचूं? Time to sleep. It's almost midnight. He said, yawning and stretched himself on the pier. इस तरह से वो अभी वो पूरा थक चुका है, उसका रिलैक्सेशन है और रिलैक्स हो गया है पूरे बर्डन से, पूरे लाइफ के बर्डन से, और सोच रहा है कि अभी मैं मेरे पास के बारे में क्यों सोचूं, अभी तो मैं रिलैक्स हो गया। इस तरह से वो सोने के लिए चला जाता है। माई डियर फ्रेंड, दिस इज व्हाट द स्टोरीज वेरी लॉन्ग as wherever highlighted words, just go through the difficult word section, you will get the meaning. And finally, the astrologer get relaxed by his past burden. And here, you got the answer. Why by chance astrologer become an astrologer by profession instead of being as a farmer in his town? Here, the story ends with happily. And here, astrologer got relaxation by his past whatever is done. Here, you will see the characteristics of Arke Narayan's simplicity, humor, and of Indianness, nature of Indian people, how foolishly Indian people believe in astrology, and this is what his story. Like, comment, share, subscribe our A English HSC World YouTube channel. And there is taste. If you want to join the taste, just
कमेंट मी योर मोबाइल नंबर इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स फॉर टू ज्वाइन व्हाट्सएप ग्रुप. फॉलो मी ऑल दी सोशल मीडियाज एंड स्टे होम, स्टे सेफ. बाय बाय.